बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं आसुची नुआ अपडेट सुस्टेला सक्रिय घूर्णिबलय यार प्रभाव में पाग मेघुआ रही तुहा को तुहा वर्षा लगी रही आज बढ़ वर्षार परिमाण बात्या भय एसबू जिला को सतर्क सूचना जारी। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपन देखुछंती नरसिमा क्रिएशंस पेज तबे याकु नै कोन रहिछि डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आज वीडियो रे आपन माने जानि परिबे तो ता पूर्वरु वीडियो कोटे लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर संग साथी मान को वीडियो को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपन माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंती पूर्वरु केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बज रखतांतु। तबे उपकूलवर्ती ओडिशा एवं यार पार्श्ववर्ती अंचल रे 2.1 किलोमीटर उच्चता जाए एक घूर्णिबलय सृष्टि होइछे। एही घूर्णिबलय बेस सक्रिय रहिछि बोली पानीपाग विभाग कहिछे। फल यार प्रभाव में उपकूल ओडिशा एवं यार पार्श्ववर्ती अंचल पाग मेघुआ रहिबो। किछि किछि स्थान रे प्रबल वर्षा हेबार संभावना मध्य रहिछि बोली कहिछि पानीपाग विभाग। तबे पानीपाग विभाग अनुसार राज्य में केतक स्थान रे भयंकर कालबैशाखी मध्य संभावना रहिछे। गतकाली केतक स्थान रे यार प्रभाव देखिବାକୁ मिलिथिला। आज मध्य केतक स्थान रे यार प्रभाव रहिबो बोली कहा जाउछे। या द्वारा वर्षा पवन सहित घड़घड़ी बिजुली एवं वज्रपातर आशंका थिबारु सतर्क सूचना जारी कर जाय। सेपटे आसंता 24 घंटा मध्य अर्थात आसंता काली मध्याह्न सुधा राज्यर गजपति रायगड़ा कंधमाल मालकानगिरी और कोरापुट जिलार गोटे किंबा दुईटी स्थान रे भयंकर कालबैशाखी जनित घूर्णिझड़ सह वज्रपात और वर्षावर संभावना रही। उपकूल ओडिशा वर्षा लगी रही दृष्टि रखी भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर 5 जिला येलो वार्निंग जारी कर एवं कालबैशाखी समय वज्रपातर आशंका रही लोक समय खोला स्थान को बाहर बारण कर सेहीपरि समय मध्य राज्यर उपकूल ओडिशा मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा अनुगुल ढेंकानाल केन्दुझर मयूरभंज पुरी कटक खोर्धा आदि जिलार गोटे किंबा दुईटी स्थान रे हालकारु मध्यम धरणर वर्षा हेबाकु थिबा बेले वज्रपात हेबार संभावना रही। ओडिशार अवशिष्ट जिले में पाग मुख्यतः मेघुआ एवं सुखिला रहिबार संभावना रही बोली भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर जारी एक सतर्क सूचना रे कहुଯାଇଛି। सेहीपरि भुवनेश्वर और यार आखपाख अंचल में आंशिक मेघुआ पाग रहिबा सह किछि स्थान रे हालकारु मध्यम धरणर वर्षा होई पारे। अन्यपक्षे आसंता 24 घंटा मध्य उपकूल ओडिशार जिलागुड़िकर अधिकांश स्थान में तापमात्रा सर्वाधिक 4 ରୁ 5 डिग्री सेल्सियस ह्रास होबार संभावना रही एवं परवर्ती 3 ରୁ 4 दिन मध्य यह धीरे धीरे 2 ରୁ 4 डिग्री पर्यंत सेल्सियस वृद्धि पाइब बोली कहुच्छे। तो फ्रेंड्स इथिला पानीपाग को नहीं बड़ सूचना पुणी देखा आगामी एक नुआ भिडियो से पर्यंत थैंक यू टेक केयर जय जगन्नाथ जय भारत।